भाई आज मुझसे एक बंदे ने पूछा कि भाई फ्री फायर में सबसे ज्यादा खतरनाक ऑडियंस किस क्रिएटर की है। तो मैंने उसे तुरंत बता दिया। मैंने बोला भाई एक ही नाम है, वो है राइस्टार। उससे खतरनाक ऑडियंस किसी की नहीं है, सबसे डेंजरस है भाई, उसके लिए कुछ भी कर सकती है। वो हंसने लगा मेरे पे, कह रहा नहीं, कह रहा पहले थी उसकी ऑडियंस, अब नहीं है, अब तो बहुत समय से चैनल पे एक्टिव भी नहीं है। और भाई इसके बाद मैं हंसा, क्योंकि भाई ये हंसने वाली बात थी। उसको पता ही क्या है भी राइस्टार की ऑडियंस की पावर, उस बंदे के लिए जो पागलपन है वो अलग ही लेवल पे है। तो राइस्टार की जनता, आज समय है प्रूफ करने का। लाइक करके कमेंट में ब्लू हार्ट लगा देना, नहीं तो मैं झूठा साबित हो जाऊंगा।